Good morning, everyone. So today we will learn the yield of the tube well. Okay, we were learning the groundwater hydrology, and in the previous lecture we learned how to estimate or how to calculate or how to determine the discharge from an open well. Okay, now in this lecture we will learn how to calculate or determine the discharge or yield from the tube well. Okay. So these are the topic that we will cover. First, we will see what do we understand, the law which we will use. Okay, in this, the concept that we will use in this lecture is the Darcy's laws. Okay, we will use one equation which is derived by the Darcy. Okay, we will see what is that equation, and using this equation we will derive the formulas also. See, there are basically four types of the formulas. Okay, see, first is the themes analysis. Under theme there are two categories. Okay, which is analysis for unconfined aquifer. That means what is the discharge value or the discharge or the yield of a tube well from the unconfined aquifer, one formula. From confined aquifer, second formula. Okay, and as per themes analysis, two formulas we will derive, and as per Dupuytren's analysis, same two formula we will derive, for one for unconfined and another for confined. Okay, so, and lastly we will solve the numerical based on these two method. Okay, so this is the Darcy's laws. Mainly Darcy's law, we can assume that it is for the laminar flow. Okay, there are several assumptions, and the formula which he has derived is basically what you can see from here. The discharge per unit time is proportional to the hydraulic gradient. Okay, discharge is proportional to the hydraulic gradient, and we can denote this hydraulic gradient by I. Okay, now these are the following assumptions. This is what, the flow is laminar. Okay, this is basically, it is an equation that describes the flow of the fluid through the porous medium. See, what we are determining, we are determining what is the amount of that porous. Ma'am, sound kete kete ম্যাম শুনতে পাচ্ছি না, শুনতে পাচ্ছি না। এবার এবার হ্যালো হ্যালো, নাও এম আই অডিবল টু এভরিওয়ান? হ্যালো, এম আই অডিবল? হ্যাঁ শোনা যাচ্ছে। ওকে ওকে, সি সি, হোয়াট উই আর ডিলিং হিয়ার, উই আর ডিলিং দি গ্রাউন্ড ওয়াটার ফ্লো। ওকে, গ্রাউন্ড ওয়াটার ফ্লো মিন্স হোয়াট, হাউ উই উইল ইল্ড অর how we will take water from the, how we will use water from the groundwater sources. Okay, ground, underground sources, how we are yielding the water, how we are taking out the water. That means how, what is the discharge of the water that has been taken out from groundwater sources. Now here groundwater source is what, aquifer, aquitor, all these are only the different geological formation where your water will be stored inside the ground. Okay, in form of aquifer or like that. Now aquifer is what, it is basically the porous material. Okay, aquifer means what, transfer. Transfer means what, it can hold water. That is the what, geological formation which it can hold water within and also transfer water. Matlab ki ek layer hai, either it is made up of what, it is made up of sandy soil ya gravel soil. Okay, jisse kya hota hai wahan pe jo porous hai, that water will be filled, that porous material, that porous jo bhi tumhara structure hai, it will be filled with the water. Matlab it can hold the water, and also we can take out water from those materials also, those porous material also. Theek hai, to basically yahan pe kya hai ki aquifer se humko pani nikalna hai, we are taking out or yielding the water from those aquifer. Okay, so yahan pe that's why we are using Darcy's law. See, it describes the flow, kaise flow ho raha hai. Okay, flow of a fluid through the porous material. पानी कैसे निकल पाओगे इफ वाटर कैनॉट फ्लो फ्रॉम दैट मटेरियल, पोरस मटेरियल, राइट?
अगर वो फ्लो ही नहीं होगा तो हम उसको कैसे निकल पाएंगे, राइट? सो यहाँ पे बेसिकली क्या है, इट डिस्क्राइब्स द फ्लो ऑफ फ्लूइड थ्रू द पोरस मटेरियल. तो कैसे होता है वो एक फॉर्मूला, इट हैज ही हैज डिराइव वन फॉर्मूला, ओके, एंड बेस्ड ऑन दैट फॉर्मूला ओनली हम लोग का ये पूरा थीम्स बोलो ट्यूपिट्स बोलो वी हैव डिराइव फर्दर इक्वेशंस, ओके. सो एजम्पशन क्या है, द फ्लो इज लैमिनर, ओके. लैमिनर का मतलब क्या है कि एक पार्टिकल तुम पानी में फेंक दो, लैमिनर फ्लो वाला लिक्विड में पार्टिकल को फेंक दो तो पार्टिकल क्या हो जाता है, जो एक लेयर में फ्लो करेगा, ओके. सो फ्लोज फॉलोज अ डेफिनाइट पाथ एंड डज नॉट क्रॉस द पाथ ऑफ द अदर पार्टिकल, ठीक है. उसके नीचे और एक लेयर है तो वो अपना ही पाथ में फॉलो करेगा. सो दैट इज लैमिनर, सब अपना अपना फ्लो पाथ फॉलो कर रहा है, ओके. दे आर नॉट क्रॉसिंग ऑल्सो. वॉटर एंड सॉयल आर इनकम्प्रेसिबल, ठीक है. सो कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन यहाँ पे फॉलो करते हैं. सॉइल इज सैचुरेटेड, यस. सॉइल अगर सैचुरेटेड है तो मतलब क्या, उसमें पानी जमा हुआ है, राइट. एंड द फ्लो इज स्टेडी फ्लो, मतलब द कंडीशन विल नॉट वेरी फ्रॉम टाइम विथ रेस्पेक्ट टू टाइम. उसका जो भी कंडीशन है वही रहेगा, अभी जितना अभी का टाइम में जो है तुम्हारा वही कंडीशन सेम रहेगा फ्लो का, ठीक है. सो so this is isko is diagram se with help of this diagram we can easily describe the Darcy's law. So discharge is proportional to hydraulic gradient, I is equals to kya tha, hl by l, okay. This is the hydraulic gradient. Now hl by l kya hai, suppose aisa ek source hai, source se pani flow ho raha hai, yahan pe ek tube hai, yahan pe ek tube hai, theek hai. So as we move this one, matlab aise jayenge longitudinally, tumhara jo kya bolte hain head hai, theek hai, wo क्या होता है, रिड्यूस होता होता जाता है, ओके. सी इट इज रिड्यूसिंग, जो वाटर का हेड है इट इज रिड्यूसिंग, ओके. सो कितना रिड्यूस हो रहा है, दैट इज योर हेड लॉस. सो हेड लॉस पर यूनिट लेंथ कितना है, दैट इज द हाइड्रोलिक ग्रेडियंट. सो एचएल पर यूनिट लेंथ. नाउ इफ द डिस्टेंस बिटवीन दिस, मतलब ये पॉइंट से लेकर ये पॉइंट अगर लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस इज एल, then HL by L is the hydraulic gradient. And क्या क्या है यहाँ पे, K is the coefficient of permeability because ये porous material है. Permeability मतलब क्या है, capacity, it is the क्या बोलते हैं इसको, ability to flow, उसको बोलते हैं permeability, ठीक है. तो coefficient of permeability यहाँ पे है, obviously ये permeable होगा तभी तो flow हो पाएगा, right. And A is what, the cross sectional area from which this is flowing, okay. So बेसिकली दिस इज द फॉर्मूला, यही फॉर्मूला हम लोग बाद में फ्यूचर में यूज करेंगे इन आवर नेक्स्ट स्लाइड्स, ओके. सो के ए बाई आई, के ए इंटू आई, वेयर आई इज एच एल बाई एल, ओके. इसको हम लोग डी वाई बाई डी एक्स भी लिख सकते हैं, अगर हम लोग एक्स वाई में कन्वर्ट कर देंगे तो, ओके. सो दिस इज योर परपेंडिकुलर, मतलब डी वाई, एंड दिस इज योर डी एक्स, ओके. इससे हम लोग कर सकते हैं. Now let us go to the method of determining, method for determining the yield of the tube well. Yield means what, basically capacity or the discharge, Q, capital Q निकालना है, okay. Now the method, जो जिस तरीके से हम लोग करते हैं ये themes, duplicate जो भी है, it is following the filled or pumping out test. मतलब पानी को हम लोग pump कर दे रहे हैं तो draw down कितना हो रहा है वो सब measure करके we are calculating the discharge, okay. So थीम्स के लिए दो फॉर्मूला होगा, ड्यूपिट्स के लिए भी दो फॉर्मूला है, बेस्ड ऑन द टाइप ऑफ द एक्वीफर, कहां से हम लोग ये पानी निकाल रहे हैं, ओके. विच जियोलॉजिकल फॉर्मेशन से हम लोग पानी निकाल रहे हैं. सो थीम्स एनालिसिस के लिए देखो, सपोज ये जीएल हुआ, ठीक है, एंड दिस इज द इम्परवियस लेयर. अनकन्फाइंड का मतलब क्या है, नीचे का एक लेयर विल बी कन्फाइंड बट तुम्हारा ऊपर का लेयर इट इज नीचे का एक लेयर विल बी इम्परमिएबल बट ऊपर का क्या होगा, इट विल बी परमिएबल, ओके. मतलब वहां पे इम्परमिएबल सिर्फ एक ही नीचे के लेयर में रहेगा, दैट इज कॉल्ड द अनकन्फाइंड एक्वीफर. तो देखो ये वाला सॉइल है, पूरा ये परमिएबल सॉइल है, और ये वाला रॉक है, मतलब दिस इज द इम्परमिएबल, ओके. सो दिस इज वन काइंड ऑफ अनकन्फाइंड एक्वीफर, ठीक है. तो वाटर टेबल ग्राउंड के नीचे, सपोज दिस इज द ग्राउंड वाटर टेबल का लेबल ये है, ओके, ये वाला है, एंड वी हैव डग अ वेल, एक वेल हम लोग डक किए हैं, ठीक है. सो द हाइट और द वाटर टेबल का लेवल कितना है फ्रॉम द परमेबल सो इम्परमेबल रॉक, इट इज सपोज एच, ओके. सो दिस इज द हेड ऑफ द वाटर टेबल, ठीक है. तो अगर हम लोग यहाँ से डिस्चार्ज पानी निकाल लेंगे तो ये वाला हेड क्या हो जाएगा, इट विल रिड्यूस, ठीक है. तो रिड्यूस होकर कहाँ पे पहुंच जाएगा, सपोज यहाँ पे पहुंच गया. सो नाउ द हेड इन साइड द वेल कितना है, एच नॉट, ओके. सपोज हेड इन साइड द वेल नाउ आफ्टर
pumping, what happens? It becomes H. So water table पहले ये था, जहाँ पे कोई ट्यूबवेल नहीं था, पंप नहीं थे पानी, तो ऐसा था, राइट? अब यहाँ पे पंप करने के बाद तुम्हारा वाटर लेवल देखो यहाँ पे नीचे आ गया, लेकिन ग्राउंड का तो एकदम ग्राउंड का भी क्या नीचे आएगा? नहीं, इसका स्लोली नीचे आएगा, ठीक है? मतलब इस वाले पोर्शन में इसका ग्राउंड वाटर टेबल का लेवल यहाँ पे होगा, फिर थोड़ा इस तरफ में यहाँ पे होगा, करते करते यहाँ पे पहुंच जाएगा. तो दिस इज व्हाट नाउ, ये है तुम्हारा कोन ऑफ डिप्रेशन. एक कोन फॉर्म हो रहा है, विच इज द कोन ऑफ डिप्रेशन. ओके, सो द ड्रॉडाउन, ड्रॉडाउन मतलब कितना वाटर टेबल एक्चुअल कहाँ किस लेवल में था, और अभी पर्टिकुलर पॉइंट में तुम्हारा वो वाटर टेबल का लेवल कहाँ पे है. ओके, तो इनिशियल माइनस तुम्हारा ऑरिजिनली अभी कहाँ पे है. ओके, सो द ड्रॉडाउन इन द वेल क्या है, अभी वाटर टेबल यहाँ पे था ऑरिजिनली, लेकिन आफ्टर पंपिंग आउट वो यहाँ पे हो गया, वाटर लेवल यहाँ पे पहुंच गया. सो ड्रॉडाउन इन द वेल इज एस नॉट. नाउ एस नॉट कैसे निकल सकता है, या एस नॉट कैसे निकलेगा? दिस प्लस दिस इज इक्वल्स टू एच, ये याद रखना है. ओके, ड्रॉडाउन प्लस हेड इक्वल्स टू द टोटल हेड, वाटर टेबल का टोटल हेड, ठीक है? अब देखो हम लोग क्या करेंगे, टेस्ट ट्यूबवेल ड्रॉ करेंगे. ओके, टेस्ट ट्यूबवेल हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे. ये वाला है मेन ट्यूबवेल एंड दो टेस्ट ट्यूबवेल हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे. ओके, तो फर्स्ट टेस्ट ट्यूबवेल है ये वाला पोजीशन में. ओके, विच इज आर वन फ्रॉम द सेंटर ऑफ द मेन वेल. ये मेन वेल है, इसका सेंटर यहाँ पे है, तो इसका सेंटर कहाँ पे होगा? आर वन डिस्टेंस में. ओके, एंड द ड्रॉ डाउन इन दिस वेल इज एस वन. तो ऑब्वियसली ये वाला हेड इन द वेल क्या हो जाएगा? एच वन यहाँ पे होगा. ओके, तो सिमिलरली हम लोग दो ट्यूबवेल टेस्ट ट्यूबवेल कंस्ट्रक्ट करेंगे. ये तो मेन ट्यूबवेल हो गया. ओके, दिस इज फर्स्ट टेस्ट ट्यूबवेल एट द डिस्टेंस ऑफ आर वन, यहाँ पे ड्रॉ डाउन है एस वन एंड हेड इज एच वन. ओके, तो सिमिलरली नेक्स्ट टेस्ट ट्यूबवेल कहाँ पे है? एट द डिस्टेंस ऑफ आर टू फ्रॉम द सेंटर, यहाँ पे ड्रॉ डाउन है एस टू एंड एच टू इज द हेड. ओके, सो ये दोनों है टेस्ट ट्यूबवेल. इज दिस क्लियर? तो यहाँ पे देखो प्रॉब्लम में थिंग्स अगर बोलेगा तो दो टेस्ट ट्यूब तुमको मतलब टेस्ट ट्यूबवेल का कुछ डाटा दिया रहेगा. ओके, अगर ड्यूपेट करेंगे तो वहां पे टेस्ट ट्यूबवेल का कोई डाटा नहीं रहेगा, ऐसे भी याद रखना है. ओके, और कन्फाइंड है या अनकन्फाइंड है वो क्वेश्चन से भी पता चल जाएगा. ओके, सो थिम्स एनालिसिस फॉर अनकन्फाइंड अगर कैसे पता चलेगा, टेस्ट ट्यूबवेल रहना चाहिए एट अ डिस्टेंस ऑफ आर वन एंड आर टू, ठीक है, जहां पे तुम्हारा ड्रॉ डाउन है एस वन एस टू एंड हेड है एच वन एच टू. ठीक है, अब इनका भी यही है, S1 plus H1 is equals to capital S, S2 plus H2 is equals to capital S, S0 plus H0 is equals to capital H. ओके, तो हमको ये Q निकालना है for such conditions. ओके, using this everything technique instrument और क्या बोलते experiment और Darcy's equation से. Now अब हम लोग एक point पकड़ेंगे, suppose कोई भी एक point ये वाला, ठीक है, तो ये वाला एक cylindrical एक होगा, मतलब surrounding ये सेंटर से x डिस्टेंस का एक सिलेंडर हम कट करेंगे जिसका हाइट इज a y एंड रेडियस है h x. ओके, तो यहाँ पे वो वाला सिलेंडर हम कर दें. सपोज तुम्हारा सेंटर यहाँ पे था समवेयर, तो एक सेक्शन सेगमेंट हम ले लिया जिसका रेडियस है तुम्हारा x एंड डेप्थ इज y, जो कि ये वाला, ठीक है, कोई भी एक पॉइंट में हम लोग पकड़ के ले लिया. ओके, अब देखो ये वाला क्या है, यहाँ पे तुम्हारा डिस्चार्ज कहाँ से आएगा, पानी कहाँ से आ रहा है? फ्रॉम दी पेरिफेरी, पेरिफेरी से ये पानी इसके अंदर जा रहा है, वेल के अंदर जाएगा या उस पर्टिकुलर सिलेंडर के अंदर जाएगा. फ्रॉम वेयर? फ्रॉम दी पेरिफेरी, वहीं से पानी डिस्चार्ज में आ रहा है. ओके, ये है फंडा. ओके, तो अब ये पेरिफेरी में जाने के लिए हम लोग को क्या करना है कि कितना पानी इसके अंदर गया वो वॉल्यूम निकालना है आपको, ठीक है, हाउ मच अमाउंट ऑफ द वाटर हैज एंटर्ड, ठीक है. तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक स्लाइस पकड़ेंगे एंड सी दिस वाई एंड दिस एक्स इज वेरिएबल, ये वेरिएबल करेगा, वेरी करेगा, ये वाई कुछ भी वैल्यू होगा, ठीक है, या ये एक्स कुछ भी वैल्यू होगा. देखो ये कितना सारा वैल्यू है, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका वेरी करेगा. वाई का वैल्यू कहाँ से है तुम्हारा, देखो वाई का वैल्यू देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक है, एच है पूरा, यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ठीक है, और एक्स का वैल्यू देखो यहाँ सेंटर से लेकर यहाँ तक, मतलब कहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक होगा पूरा. सो ये लाइन जैसा जैसा वैरी कर रहा है तुम्हारा एक्स एंड वाई विल ऑल्सो वैरी, सो दीज आर नॉट कॉन्स्टेंट वैल्यूज. ओके, तो हम एक एज्यूम करके पकड़ रहे हैं कि एक वाई सिलेंडर करेंगे का कोई भी एलिमेंट जिसका लेंथ या डेप्थ है तुम्हारा डी वाई और इसका थिकनेस कितना है, थिकनेस इज सपोज डी एक्स,
ठीक है, मतलब ये x का हम लोग क्या किया, dx पकड़ा और ये वाला y पकड़ा, dy पकड़ा, ठीक है. नाउ यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट एंड डार्सिस कॉन्सेप्ट वी हैव टू डिराइव द फॉर्मूला. तो कब कैसे करेंगे, बाय डार्सिस लॉ वी नो q इक्वल्स टू क्या था, a k i, a एरिया क्रॉस सेक्शन जहां से पानी घुस रहा है, ओके, जहां से पानी घुस रहा है एरिया, और तुम्हारा k इज व्हाट, कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी, i इज हाइड्रोलिक ग्रेडियंट, ओके. सो इन दिस केस हाइड्रोलिक ग्रेडियंट इज व्हाट, dy बाय dx, ठीक है, dy बाय dx. सो एंड a इज व्हाट, a इज द पानी, देखो पहले कहां से आ रहा है ये पानी, कहां से इसके अंदर एंटर कर रहा है, किस एरिया से एंटर कर रहा है, पेरीफेरी से हम बोले थे, राइट, पेरीफेरी से एंटर कर रहा है. नाउ पेरीफेरी का एरिया कितना होगा, सिलेंडर का पेरीफेरी का एरिया कितना होगा, या सर्कमफेरेंशियल एरिया ऑफ द सिलेंडर क्या होना चाहिए, ये सिलेंडर का सपोज आपके चारों तरफ एक पेपर तुम मोड़ दिए, वो पेपर का एरिया क्या होगा, 2πr. Yes, मतलब कि क्या है, देखो ये पेरीमीटर निकालो इनटू लेंथ, ठीक है, पेरीमीटर इनटू लेंथ विल गिव यू द एरिया जहां से पानी घुस रहा है, राइट. तुम कोई भी एक रॉड ले लो, रॉड के चारों तरफ एक पेपर को रैप कर दो. अब तुमको बोला है कि उसका पेरीफेरल एरिया या सर्कमफेरेंशियल एरिया निकालो, तो क्या होगा, वो पेपर का एरिया ही हो जाएगा. नाउ दैट पेपर इज व्हाट, इट इज बेसिकली अ रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर मतलब है कि this will act like one length of bread and this will act like one length of bread, so this into this, okay. So yahan pe dekho ye wala perimeter kya hai, 2 pi r, ya yahan pe r is what, x hai, so 2 pi x into y, theek hai, so 2 pi x into y, ye hai k into, as I know I is what, dy by dx hum log likh denge. ab isko just integrate karte jana hai, okay. to ye dx is taraf le gaya, to dx by x hoga, 2 pi k dy into y. ठीक है, अब यहाँ पे x का इंटीग्रेशन, y का इंटीग्रेशन. अब x का इंटीग्रेशन कौन सा लेंगे, x इज द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ओके, एंड y इज द वर्टिकल डिस्टेंस. तो इसका लिमिट हम लोग यहाँ से क्या लेंगे, r1 टू r2, ठीक है, एंड ये तुम्हारा h1 टू h2 हो जाएगा, ओके. देखो r1 टू r2, y क्या है, देखो x इज व्हाट, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मतलब इस तरफ जा रहा है, राइट. सो ये है r1 टू r2, ठीक है, और इन लोग का करेस्पॉन्डिंग y कितना है, y इज दिस वर्टिकल मतलब h1 टू h2, ठीक है, तो वही किया. अब इसको अगर हम इंटीग्रेट करते जाएंगे, सो दिस इज योर ln x एंड दिस इज योर y स्क्वायर बाय 2, लिमिट्स आर दिस थिंग, तो ये क्या हो जाएगा, r ln r2 बाय r1, और ये हो जाएगा h2 स्क्वायर बाय 2 माइनस h1 स्क्वायर बाय 2, ठीक है. सो अगर इफ यू सिंप्लीफाई दिस वन, वी आर गेटिंग दिस इक्वेशन. So this equation is for your themes analysis for unconfined aquifer. ठीक है, अगर ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा जहां पे तुमको अनकन्फाइंड बोला है, जहां पे तुमको टेस्ट ट्यूब का डाटा दिया है, देन वी हैव टू यूज दिस फॉर्मूला. ओके, टेस्ट ट्यूब मतलब थीम्स है, ठीक है, फॉर अनकन्फाइंड दिस इज द फॉर्मूला, वेयर आर वन एंड आर टू इज द टेस्ट ट्यूब वेल का डिस्टेंस, ओके, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ द मेन ट्यूब वेल, and h1 h2 is the ye wala jo hai head in the tube wells, okay, water head in the tube wells, test tube well, ye clear hai na, everyone please tell me. ab kya karna hai humko, acha am I audible, right, humne bhi sunte bachche na, see discharge और yield of the tube well from the unconfined aquifer for themes is what, this one, ठीक है, तो यहाँ पे this is in meter cube per second, unit याद रखना है, okay, जो भी value आएगा will be in meter cube per second, okay. Corresponding coefficient of permeability क्या होगा, अगर if you know this equation तो यहाँ से k का value भी आ जाएगा, same, इसको substitute इधर उधर कर देना, okay, and the unit is meter per second, okay. They will ask you to determine the coefficient of transmissibility, okay, which is t, and t is what, k into h, h is the total jo hai water table ka jo total head hai, okay, original water table ka, so k into h, unit is meter square per second, to kuch nahi, ye jo k ka jo bhi formula hai wahan pe h multiply kar diya hai,
ओके सो दीज आर द थ्री इक्वेशंस फॉर थीम्स. सो यहाँ पे बेसिकली क्यू का इक्वेशन याद रखना है. इन एवरी केस इफ यू रिमेम्बर द क्यू, के का पता चल जाएगा. अगर के का पता है तो टी भी पता चल जाएगा. ओके एंड द यूनिट्स. नाउ वी विल गो फॉर द कन्फाइंड एक्वीफर. ठीक है, तो इसमें देखो इसमें क्या था, यहाँ पे ये इम्परमेबल एक ही था, एक ही लेयर था नीचे वाला. ठीक है, तो कन्फाइंड में क्या हो जाएगा, देखो और एक इम्परमेबल लेयर आ गया. दिस इज अनदर इम्परमेबल लेयर. ठीक है, तो अनकन्फाइंड इज दिस एक्वीफर. ये जो पोर्शन है ये वाला है अनकन्फाइंड, ब्लू वाला. ठीक है, जिसका विथ थिकनेस कितना है अनकन्फाइंड एक्वीफर का, दिया है 2 मीटर है. अब पानी यहाँ से डिस्चार्ज होगा. ठीक है, तो इसका अगर हम सिलेंडर ड्रॉ करेंगे तो क्यू है, अब y की जगह पर b आ जाएगा, x तो x ही रहेगा. ठीक है, लेकिन y की जगह पर अब इट इज फिक्स्ड. पिछले में क्या था, y एंड x बोथ वेर वेरिंग, बट इन दिस केस y इज फिक्स्ड विच इज b, बट x विल बी वेरिंग. ओके, तो सेम, अब q इक्वल्स टू a k i में क्या हो जाएगा तुम्हारा, dy by dx लिख देंगे. ठीक है, एंड नाउ एरिया इज व्हाट, 2 पाई r, दैट इज 2 पाई x into b, into y के जगह पर अब यहाँ पे b आ रहा है. ओके, तो सेम अब q dx by x 2 pi b k dy, पहले में y था. ठीक है, y वेरी कर रहा था इसलिए y टर्म था, नाउ इट इज कॉन्स्टेंट, तो b आ गया विच इज कॉन्स्टेंट. ओके, तो अब इसमें रिलेशन यही है, फ्रॉम लिमिट इज फ्रॉम r1 टू r2 एंड h1 टू h2. ठीक है, पहले यहाँ पे y था, अभी y के जगह पर b है विच इज कॉन्स्टेंट, सो इट विल बी बाहर की तरफ होगा, लिमिट के बाहर, एंड यहाँ पे कुछ नहीं है. ओके, सो y इसका इंटीग्रेट करने से आएगा y लिमिट इज h2 बाई h1, सेम है, करते जाओगे तो y के जगह पर h2 माइनस h1, यहाँ पे ln r2 बाई r1, सो q इज कमिंग आउट टू बी दिस वैल्यू. ठीक है, तो पिछले में स्क्वायर स्क्वायर टर्म था, यहाँ पे स्क्वायर नहीं है. ओके, फिर यहाँ पे 2 पाई बी के h2 बाई h1 बाई ln r2 बाई r1. सो दे विल आस्क यू टू डिराइव ऑल्सो, क्वेश्चन में तुमको बोलेगा डिराइव भी करो, तो इसलिए हम ये डिराइवेशन दिखा रहे हैं. ओके, सो फॉर्मूला देखो, q पता है तो ऑब्वियसली k भी पता चल जाएगा, k पता है तो तुम्हारा ऑब्वियसली t भी पता चल जाएगा. ओके, सो दिस आर द फॉर्मूला फॉर इज द कन्फाइंड एक्वीफर के लिए. कन्फाइंड में यहाँ पे b टर्म आएगा, सी b टर्म आ रहा है. ओके, नाउ लेट अस गो फॉर द ड्यूपिट्स एनालिसिस. अब ड्यूपिट्स में तुम्हारा टेस्ट ट्यूब्स नहीं रहेगा. ओके, ऐसा ही है, सेम है, सेम, सिर्फ टेस्ट ट्यूब्स नहीं रहेगा. देखो अब ये वेल का है HW, इसका है SW. ठीक है, मतलब ड्रॉडाउन ऑफ द मेन वेल इज SW एंड द हेड इज HW. ओके, एंड द रेडियस इज RW. अब यहाँ पर लिमिट क्या हो जाएगा, अब RW और यहाँ पे R हो जाएगा, मतलब H, योर लिमिट विल बी फ्रॉम HW टू H एंड R विल बी फ्रॉम X का लिमिट क्या हो जाएगा, RW टू R, Y का HW टू H. ठीक है, तो सेम यहाँ से करो, सेम है फर्स्ट जैसा किया था थीम से. ठीक है, अब यहाँ पे सिर्फ लिमिट विल बी चेंज्ड. ओके, सी RW टू R, यहाँ पे क्या था R1 टू R2, H1 टू H2, अब यहाँ पे RW टू R, HW टू H. ठीक है, तो करो, करने के बाद यू विल गेट दिस फॉर्मूला. ठीक है, सेम वहाँ पे H2 स्क्वायर माइनस H1 स्क्वायर था, यहाँ पे H स्क्वायर माइनस HW स्क्वायर, वहाँ पे R2 बाई R था, R1 था, यहाँ पे R बाई RW. ठीक है, नाउ फॉर द फॉर्मूलाज वही है, Q पता है, K पता चल जाएगा, T भी पता चल जाएगा. ओके, नाउ कम्स द ड्यूपिट्स. ड्यूपिट्स फॉर द कन्फाइंड एक्वीफर. देखो अनकन्फाइंड में क्या था, कोई लेयर नहीं था, पूरा सिर्फ एक ही लेयर इम्परमेबल लेयर नीचे की तरफ था, ऊपर खाली कुछ लेयर नहीं था, ऊपर परमेबल लेयर था. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक परमेबल इम्परमेबल लेयर ऊपर की तरफ आ जाएगा. अब दिस इज द कन्फाइंड एक्वीफर, ये है तुम्हारा कन्फाइंड एक्वीफर जिसका थिकनेस इज बी. ओके, तो सेम यहाँ पे वाई की जगह पर बी हो जाएगा, सेम सेम फॉर्मूला इज सेम, मतलब डिराइवेशन जो भी है सेम है. ठीक है, सिर्फ लिमिट हैज बीन चेंज्ड. ओके, देखो लिमिट हैज बीन चेंज्ड. ठीक है, तो ये होगा, ये होगा, ये होगा. तो इन जिस्ट अगर हम सबको फॉर्मूला लिखेंगे, सो दिस इज द फॉर्मूला इन जिस्ट. ओके, तो टाइप ऑफ एक्वीफर देखो, कन्फाइंड अनकन्फाइंड है, कन्फाइंड का दो फॉर्मूला है बेस्ड ऑन थीम्स ड्यूपिट्स, अनकन्फाइंड का भी दो है बेस्ड ऑन थीम्स ड्यूपिट्स. तो डिस्चार्ज ये है, देखो सेम है ये फॉर्मूला, यहाँ पे सिर्फ
ये एच के जगह पर एच टू के जगह पर एच आ गया, एच वन के जगह एच डब्ल्यू, ओके सेम ठीक है. एंड ये पता में से तो ये सब तो पता आ ही जाएगा, नो नीड टू रिमेम्बर दिस टू फॉर्मूला इफ यू नो दिस फॉर्मूला. एटलीस्ट थीम्स का पता रखो, कोई भी कन्फाइंड का रखो और अनकन्फाइंड का रखो, सिर्फ एच टू के जगह पर ये एच कैपिटल एच आ जाएगा, एच वन के जगह पर एच डब्ल्यू आ जाएगा, ओके बस. इफ यू रिमेम्बर ओनली दिस एंड दिस फॉर्मूला यू कैन इजिली डिराइव ऑल द अदर फॉर्मूलाज. इसका डिराइवेशन याद रखो, इसका डिराइवेशन याद रखो, बाकी सब का इजिली आ जाएगा, ओके. शैल वी सॉल्व द प्रॉब्लम, एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. देखो, अ 30 सेंटीमीटर डाया वेल पेनिट्रेट्स 25 मीटर बिलो द स्टैटिक वाटर टेबल, ओके. डायमीटर ऑफ द वेल इज 30 सेंटीमीटर एंड इट पेनिट्रेट्स 25 मीटर बिलो द स्टैटिक वाटर टेबल, ठीक है. ये 25 क्या हो जाएगा देन, स्टैटिक वाटर टेबल का लेवल बोला है, उसके नीचे तुम्हारा ये पेनिट्रेट कर रहा है, मतलब क्या है ये, दिस इज एक्चुअली द कैपिटल एच, ठीक है. वाटर टेबल कितना डेप्थ है वाटर टेबल का, 25 मीटर है, ओके. नाउ आफ्टर 24 आवर्स ऑफ पंपिंग एट द रेट ऑफ दिस मच, ठीक है. वाटर टेबल देखो, यूनिट याद रखना, वाटर टेबल इन अ टेस्ट ट्यूब वेल एट 90 मीटर इज लोवर्ड बाय 0.5 मीटर एंड इन अ वेल 30 मीटर अवे द ड्रॉडाउन इज 1.11 मीटर, ओके. तो बोला है कैलकुलेट ट्रांसमिसिबिलिटी ऑफ द एक्वीफर व्हिच इज कैपिटल टी एंड द ड्रॉडाउन इन द मेन वेल, मतलब एस नॉट, मेन वेल में एस नॉट या एस डब्ल्यू, ओके. अब हमको ये क्वेश्चन देखकर बोल सकते हो ये कौन सा मेथड है, विच फॉर्मूला और वेरिएबल थीम्स है ना, थीम्स राइट, वेरी गुड. एंड इट इज कन्फाइंड और अनकन्फाइंड, इट इज कन्फाइंड एक्वीफर और अनकन्फाइंड, अनकन्फाइंड, यस अनकन्फाइंड. अगर कन्फाइंड होता तो तुमको थिकनेस बी भी दिया रहता है, ओके. थिकनेस ऑफ द कन्फाइंड एक्वीफर का भी थिकनेस भी दिया रहता है, बट यहाँ पे कुछ दिया नहीं है, सो इट इज अनकन्फाइंड, वेरी गुड. तो हम लोग का ये वाला डायग्राम फॉलो करना है, ठीक है. तो यहाँ पे देखते क्या क्या वैल्यू दिया गया है. डायमीटर दिया है, ठीक है, आर डब्ल्यू विच इज 15 सेंटीमीटर, 30 है डायमीटर, सो रेडियस विल बी 15 सेंटीमीटर, ओके. H कितना है पेनिट्रेट, देखो अ वेल विल पेनिट्रेट 25 मीटर बिलो द स्टैटिक वाटर टेबल, मतलब ये जो डेप्थ है तुम्हारा कितना है बिलो वाटर टेबल, कितना डेप्थ है 25, सो दिस इज नथिंग बट द H इज 25 मीटर, ये जो है यहां से लेकर यहां तक, ठीक है. आफ्टर 24 आवर्स ऑफ पंपिंग Q दे दिया है, ओके. Q इज इन 5400 लीटर पर मिनट, इसको मीटर क्यूब फॉर यूजिंग द फॉर्मूला, फॉर्मूला किसमें है, मीटर क्यूब पर सेकेंड, सो इसको कन्वर्ट कर देना है, ओके, वी विल सी. और दूसरा क्या दिया है, सी पर क्या करोगे, दिस इज लीटर मीटर क्यूब पर सेकेंड में चाहिए, सो लीटर को हम लोग मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर देंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है. और मिनट को अगर सेकेंड में कन्वर्ट कर दोगे तो यहाँ पे 60 होगा, पर मिनट है तो यहाँ पे नीचे 60 होगा, सो वी आर गेटिंग 0.09 मीटर क्यूब पर सेकेंड क्यू का वैल्यू, ओके. और बाकी डाटा क्या दिया है, देखो वाटर टेबल इन अ टेस्ट ट्यूब वेल एट 90 मीटर, मतलब कि एक है देखो एट 90 मीटर है, एक है 30 मीटर अवे, मतलब जो मेन ट्यूब वेल से कितना मीटर अवे है, एक है 90 मीटर, आर टू इज 90, एक है 30 मीटर, आर वन इज 30 मीटर, ओके. सो आर वन इज 30 मीटर और बोला है देखो R1 जब R2 equals to 90 मीटर, मतलब ये वाले वेल में कितना बोला है, वाटर टेबल इन अ टेस्ट ट्यूब वेल एट R2 equals to 9 मीटर इज लोवर्ड बाय 0.53 मीटर, मतलब ये वाटर टेबल था, अब यहाँ पे वाटर टेबल यहाँ पे पहुंच गया है, सो इट इज लोवर्ड बाय 0.53 मीटर, सो दिस इज 0.53 इज व्हाट, 0.53 क्या होगा, ओरिजिनल वाटर टेबल यहाँ था, ठीक है, ये वाला ट्यूबवेल का 90 मीटर मतलब यहाँ पे है R2, ठीक है, इस वाले का तुम्हारा क्या है, ओरिजिनली था यहाँ पे वाटर टेबल, अब लोवर्ड हो गए, ये वाटर टेबल घट रहा है देखो, बिकॉज ऑफ दिस पंपिंग आउट वाटर टेबल घट गया है, ये ओरिजिनली यहाँ पे था, आफ्टर पंपिंग आउट ये वाटर टेबल ये हो गया है अब,
तो पहले यहाँ पे था, अब वाटर टेबल हैज बीन लोवर्ड इन दिस ट्यूब वेल बाय 0.53 मीटर. सो ये एच वन है, एच टू है ना, एच टू है 0.53. तो 0.53 इज व्हाट, एस टू, और हेड है कि ड्रॉ डाउन है, बस बोलो. ये हेड है ना, ड्रॉ डाउन है. व्हाट टेस्ट ट्यूब वेल, टेस्ट ट्यूब क्या है, हाँ टेस्ट ट्यूब वेल नंबर टू, दिस इज ड्रॉ डाउन. लोवर्ड बोला है मतलब वाटर टेबल हैज बीन लोवर्ड, मतलब क्या है, दिस इज ड्रॉ डाउन. ओके, सो दिस इज इस वाले का ड्रॉ डाउन ये है, और तुम्हारा 30 मीटर का ड्रॉ डाउन ये है. ठीक है, सो आर वन 30 है, फर्स्ट ट्यूबवेल का अगर आर वन 30 है तो उसका एस वन इज 1.11 ये है. ठीक है, आर टू इज 90 के लिए कितना है, एस टू 0.53. पहले बोलो ये क्लियर है कि नहीं है, डाटा क्लियर है तो कौन सा क्या है. हेलो, यस मैम. ओके, सो दिस आर द डाटा व्हिच इज गिवन टू यू. एंड के वैल्यू होती है, हां हां, के कैसे, के कोएफिशिएंट ऑफ परमियबिलिटी, के तो देवा नहीं, के तो दिया नहीं है, राइट. क्यू इज गिवन, क्वेश्चन में क्या पूछा, ट्रांसमिसिबिलिटी निकालो, तो उसके लिए पहले के निकालना चाहिए, राइट. टी इज इक्वल टू क्या है, के इनटू एच, एच वी नो 25 है, के निकालना पड़ेगा. ठीक है, अब के लिए which formula we have to use, q related jo bhi hai formula. So these are the formulas, dekho q pata hai humko, h2 pata hai, h1 pata hai, r2 pata hai, r1, dekho s1 s2 pata hai, matlab h1 h2 bhi pata chal jayega. h1 is tumhara capital h minus s1, h2 is capital h minus s2. Capital h is known, s1 s2 is also known. So h1 h2 nikalo, r1 r2 given hai. ठीक है, Q is also given, so determine K. ये वाला फॉर्मूला यूज करके भी कर सकते हो. ओके, सो देखो पॉइंट है, H is given, right? S1 is 1.19, तो इसका H1 कितना होगा, निकालो तो H1 कितना हो रहा है, for S1 equals to 1.11, what is R1 30 है, R2 90 है. ठीक है, तो S1 कितना है, R1 30 के लिए S1 ड्रॉ डाउन बोला है 1.11. तो व्हाट इज H1, ये बोलो. 23.9 कतो, 23.89 मीटर. सिंपल है, ये 25 पता है, ये वाला तुम्हारा है कितना 1.11 है, तो ये वाला कितना होगा, 25 माइनस ये, राइट. So S2 is how much? 0.53. S2 is 0.53 बोला है for R1 90 meter के लिए, R2 90 meter के लिए S2 बोला है 0.53 meter. So what is S2? 25 minus 0.53. 24.47. ठीक है, अब तुमको क्या चाहिए, coefficient of permeability को formula में direct निकाल लो. Okay, क्या तो Q का value अगर unit पता है तो उससे भी formula पता है उससे भी कर सकते हो. K is equals to this much. Q is given. R2, R1 सब आया है, बोलो K का वैल्यू कितना आ रहा है. See, this Q was given in liter per minute. But as per the formula, इसको हमको मीटर क्यूब पर सेकेंड में कन्वर्ट करना था. ओके, प्लीज रिमेम्बर. কত আসছে বলো আমাকে. ভ্যালু কি নেগেটিভ আসবে? না, কেন নেগেটিভ আসবে? .09 ln 90/30, জাস্ট সাবস্টিটিউট কর দো. One point
something are 1.1216 into 10 to the power minus 3, 10 to the power minus 3? Ma'am, 1.122 into 10 to the power minus 3. Yes. Itna meter per second. Okay. So they have asked you to determine T. Ab T nikalo. K nikala ya T nikalna. So T equals to K into capital H. So this into 25. Simple. 0.028 meter square per second. Okay. So first case ho gaya. Okay. Now they have asked you to determine the drawdown in this well. जो मेन वेल में ड्रॉडाउन कितना, मतलब एस नॉट निकालने के लिए बोला गया है, ठीक है? तो अब क्या करोगे, जस्ट सब्स्टिट्यूट करना, फिर से सब्स्टिट्यूट कर देंगे हम लोग वैल्यूज को. ओके, अब क्या करेंगे हम लोग, आर वन के जगह पर आर ये इनर वेल जो है मेन वेल का रेडियस दे देंगे, मतलब ये वाला. ओके, आर डब्ल्यू पुट कर देंगे और आर टू के जगह पर आर वन का वैल्यू जो है यहाँ पे कर देंगे. सी, लेट अस सब्स्टिट्यूट आर वन इक्वल्स टू ये आर डब्ल्यू विच इज पॉइंट, मतलब टोटल है तुम्हारा 30 सेंटीमीटर, सो रेडियस विल बी 15 सेंटीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट कर दो 0.15 मीटर. ओके, एंड आर टू एस, एंड आर टू एस आर वन, जो पहले आर वन था उसको अब आर टू बना देंगे, ठीक है, विच इज 30 मीटर, मतलब पहले जो आर वन था उसको अब आर टू कर देंगे और आर वन की जगह पर अब आर डब्ल्यू, मतलब वेल का रेडियस पुट कर देंगे. ओके, तो इसका क्या हो जाएगा, एच विल बी योर तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, H1 will be, अगर R1 RW है तो H will be HW, वही हमको निकालना है, ठीक है? अगर R2 is R1, so H2 will be H1. Okay. So H1 तो हम लोग कैलकुलेट कर ही चुके थे, कितना है 23.89. Okay. Now just substitute these values. Okay. If you all have a substitute kar do. K you have estimated, that is 1.126, 122 into 10 to the power minus 3. Ab H2 ke jagah par ye bithao, H1 ke jagah par HW bithao, R2 ke jagah par 30, R1 ke jagah par 15, Q is 0.09. So, yahan se hum log ka agar, if we substitute karte karte jayenge, if we solve the problem, we will get एच डब्ल्यू इक्वल्स टू ये वाला बहुत बड़ा एक आएगा, विच इज कमिंग आउट टू बी 20.87 मीटर. सो एच डब्ल्यू इज 20.87 मीटर, बट क्वेश्चन में पूछा गया क्या है, ड्रॉ डाउन इन द वेल, दिस इज द हेड ऑफ वाटर इन द वेल, वाटर टेबल वाटर लेवल इन द वेल है 20.87, बट दे हैव आस्क्ड यू एस डब्ल्यू नॉट द एच डब्ल्यू, सो एस डब्ल्यू विल बी टोटल हेड बाई HW, that is 25 minus 20.87. Okay, yeah. So it is 4.13 meter. Clear? Clear है ना? Yes, हाँ ma'am. Okay. तो ये वाला देखो, ऐसा type का एक problem आएगा. I will not ask you to solve all this thing. Just an example दे रहे हैं. देखो क्या है? What are the different types of the aquifer below the ground surface? मतलब मुझे एक्विटार्ड, एक्विफर, एक्विफ्यूज वो सब है. एक्सप्लेन एनीवन विद नीच स्केच, 5 मार्क्स में आ रहा है. दूसरा क्या है देखो, एक प्रॉब्लम आ रहा है. एंड लास्ट में क्या देखो, डिराइव द इक्वेशन नेसेसरी फॉर सॉल्विंग दिस प्रॉब्लम. जो भी तुम प्रॉब्लम यूज कर रहे हो यहाँ पे, इक्वेशन यूज कर रहे हो, उसको डिराइवेशन बोला गया है. अब यहाँ पे देखते क्या दिया है. सी, अ वेल पेनिट्रेट्स इनटू एन अनकन्फाइंड एक्विफर. अच्छा, यहाँ पे बोल ही दिया है, हैविंग अ सैचुरेटेड डेप्थ ऑफ 120 मीटर, बी दे दिया है. ओके, 120 मीटर. The discharge is, unconfined बोल दिया है, ठीक है, और ये capital H है, having a saturated depth, मतलब water table कितना दूर तक है उसमें, ठीक है, water table का level, that is 120, so this is capital H. The discharge is 300 liter minute per minute at 15 meter drawdown. अगर drawdown S का value 15 है, तब discharge is 300 liter per minute, तो इसको आप convert कर सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो. ओके, assuming equilibrium flow condition and homogeneous aquifer, estimate the discharge at 20 meter drawdown. मतलब 15 के लिए इतना है, तो 20 के लिए कितना होगा? Okay. So the distance from the well where the drawdown influences are not appreciable. मतलब जहाँ पे drawdown zero है, ठीक है? So वो वाला distance from the well in both the cases, मतलब अगर क्यू का 15 मीटर ड्रॉडाउन के लिए या 20 मीटर ड्रॉडाउन के लिए, इन द बोथ द केसेस दैट डिस्टेंस
इज इक्वल, ठीक है। तो बोला गया है कि अब हमको क्या निकालना है, डिस्चार्ज निकालना है। तो इसको अगर हम ड्रॉइंग करेंगे तो ऐसा देखो, दोनों सेम ही है, ठीक है। वाटर टेबल का सैचुरेटेड लेवल कितना है, 120 है, इसमें भी 120 है, बोथ आर सेम, सेम ही है, ठीक है। तो एक में क्या बोला है, एक में देखो आर डब्ल्यू, सपोज आर डब्ल्यू इज द रेडियस ऑफ द वेल, और आर इज व्हाट, आर इज दिस डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस क्या है, देखो जहां पे वाटर टेबल इज जीरो, आई मीन तुम्हारा ड्रॉडाउन इज जीरो, दैट डिस्टेंस इज आर, सपोज आर है। तो इस वाले केस में भी वेल तो सेम है, दोनों ही वेल तो एक ही वेल है, और ये आर का वैल्यू भी बोला गया है, इट विल रिमेन सेम। सी ये क्वेश्चन में दिया ही है, देखो एज्यूमिंग कहां पे दिया है, द डिस्टेंस फ्रॉम द वेल वेयर द ड्रॉडाउन इन्फ्लुएंस आर नॉट एप्रिसिएबल मे बी टेकन टू बी इक्वल फॉर बोथ द केसेस, सो इन बोथ द केसेस दिस आर वैल्यू इज सेम। तो इसको हम आर आर से डिनोट कर रहे हैं, ओके। अब बोला गया है कि तुम्हारा क्या है, ड्रॉडाउन है फर्स्ट केस में कितना है, 15 मीटर बोला गया है ड्रॉडाउन फर्स्ट केस में, सो एच डब्ल्यू कितना है 105, सो फर्स्ट केस के लिए हम 1 लिख रहे हैं, ठीक है। तो एच डब्ल्यू 1 इज 15, सो एच डब्ल्यू 1 विल बी 120 माइनस 15, 105। तो यहाँ पे क्या दिया है, एच डब्ल्यू 2 इज 20, सेकेंड केस के लिए 20 है, सो एच डब्ल्यू 2 विल बी 120 माइनस 20 विच इज 100, ओके। इस केस में तुम्हारा Q दिया है इतना, इस केस का Q2 निकालो बोला गया है। नाउ टेल मी विच फॉर्मूला वी विल यूज, ये है अनकन्फाइंड, ठीक है, कन्फाइंड नहीं यूज करेंगे, अनकन्फाइंड है, ओके। एंड ये ड्यूपिट्स है ना, थीम्स है, ड्यूपिट्स, ड्यूपिट्स बिकॉज़ यहां पे कोई टेस्ट ट्यूब्स का तुमको बोला ही नहीं है, सो वी हैव टू यूज ड्यूपिट्स एनालिसिस, ओके, और अनकन्फाइंड जो कि ये वाला फॉर्मूला है। सो Q1 विल बी दिस वन, Q2 विल बी सेम फॉर्मूला, जस्ट यहाँ पे क्या क्या हो जाएगा तुम्हारा वो देखेंगे हम, देखो ये वाला केस है, ठीक है। सो ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, सो Q1 इक्वल्स टू क्या है, ये तो सेम एक्विफर में ही है, तो कोफिशिएंट ऑफ परमेबिलिटी विल आल्सो बी सेम, सो K K है, ठीक है, ठीक है। H इज सेम, H दोनों में सेम है, सो H H इज सेम, ठीक है। सिर्फ वेरी का क्या कर रहा है, एच डब्ल्यू कर रहा है, तो यहाँ पे एच डब्ल्यू वन, यहाँ पे भी एच डब्ल्यू कर रहा है, एच डब्ल्यू टू, ओके। एंड एल एन आर बाई आर डब्ल्यू, सी आर डब्ल्यू, आर डब्ल्यू सेम है, आर आर सेम है, तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ओके। मतलब इसी को हम यहाँ पे लिख दिए हैं, इसी को हम लोग यहाँ पे लिख दिए हैं, सो एच डब्ल्यू वन एच डब्ल्यू टू करके, बाकी सब सेम है। सो दिस इज नथिंग बट द क्यू वन बाई क्यू टू इज दिस बाई दिस, ठीक है। तो Q1 पता है, H पता है, HW1 पता है, HW2 पता है, सो अननोन इज ओनली Q2, ठीक है। वही तो हमको निकालने के लिए बोला है, जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज, ठीक है। Q1 300 है, ये 120 120 है, HW1 105 100 है, तो Q2 आएगा तुम्हारा 391.11 लीटर पर सेकेंड। यहाँ पे हमने चेंज नहीं किया है, ओके, इसको मतलब दोनों फैक्टर्स है ना, दोनों यहाँ पे फैक्टर्स है, तो हम इसका जो यूनिट होगा Q2 का भी वही यूनिट होगा। अगर इसको मीटर क्यूब पर सेकेंड में कन्वर्ट करते तो इट विल बी योर आंसर विल बी मीटर क्यूब पर सेकेंड। Q2 इज दिस मच, क्लियर, क्लियर है। सो ये दो टाइप का मतलब दो टाइप का फॉर्मूला यूज करके दो टाइप का न्यूमेरिकल्स आई हैव सॉल्व इट, ओके। अब तुम लोग को प्रैक्टिस भी करते रहना है यूजिंग योर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, कि कौन सा फॉर्मूला से क्या कहाँ पे यूज करना है, ओके। सो बेसिकली अगर तुम कोई भी एक कन्फाइंड अनकन्फाइंड का कोई भी एक फॉर्मूला याद रखोगे तो, और कॉन्सेप्ट याद रखोगे, सो नो नीड टू रिमेम्बर अदर फॉर्मूला। क्यू का ही फॉर्मूला याद रखो, क्यू से के का याद आ जाएगा, के से टी का भी आ जाएगा, ओके। सो दिस मच क्लियर है ना, यस मैम, ओके देन, यस मैम, ओके देन, ठीक है, ताले दिस मच फॉर टुडे, ओके, थैंक यू मैम, वेलकम, थैंक यू मैम, वेलकम, थैंक यू मैम।